So hi everyone, I am Chinu and you are watching my channel Chinu 2683 and in Punjabi it's Chinu 2683. So ये ब्लॉग है मेरा रिवर राफ्टिंग का। अभी हम रिवर राफ्टिंग करके आ चुके हैं। तो बहुत ही अमेजिंग एंड थ्रिलिंग मज़ा था वहाँ पे। मीन्स की औसम था, लाइफ में एक बार ज़रूर करनी चाहिए। बाद में हमने जो है सर्फिंग भी की थी। अल्टीमेट मज़ा है। और इसकी जो कॉस्ट है वो है, जो पीक सीज़न होते हैं तो उसमें तो ये रेट हाई कर देते हैं, बट ऑफ सीज़न में इनके रेट डाउन होता है। तो नियर अबाउट 600, 400 एंड 500 के बीच में ये आपको रिवर राफ्टिंग हो जाएगी। चलो चलते हैं रिवर राफ्टिंग करने, लेकिन राफ्टिंग करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना चैनल को एंड बेल आइकन भी प्रेस कर देना। एंड वन मोर थिंग, ऐसे राफ्टिंग लोड करके लेके जाते हैं स्टार्टिंग पॉइंट पे। सो अभी हमारी जो राफ्ट है वो तो हो रहा है लोडिंग। बस इसी के पास में ही आगे जाके कुछ डिस्टेंस पे ही लक्ष्मण झूला है। यहाँ पे ये एंड पॉइंट होता है। राफ्ट स्टार्ट हो चुका है। स्टार्टिंग पॉइंट से हम चल पड़े हैं। पिकअप हो गया हमारी। और मेरे साथ जो ग्रुप है वो है दिल्ली वालों का। सारे दिल्ली वाले ग्रुप है, A to Z सारे दिल्ली वाले भाई यहाँ पे। मैं यहाँ पे भी जाता हूँ, मेरे को दिल्ली वाले ही टकरते हैं। जब पैराग्लाइडिंग करने गया तब भी दिल्ली वाला ग्रुप था मेरे साथ। आए राफ्टिंग करने आओ तब भी दिल्ली वालों का ग्रुप था मेरे साथ। इंदर भाई उधर नर्वस है कि नहीं? नहीं यार, अपन नहीं डरते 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 नहीं, पीछे जाएंगे डरते। यहाँ से जाएंगे नीचे। So we are going, ये थोड़ा सा ट्रैकिंग पार्ट है जो हम राइट पे कवर करेंगे। और तो कर रहे हैं हम ट्रैकिंग, लिटिल बिट ट्रैकिंग है। हमारे जो इंस्ट्रक्टर है वो पीछे आ रहे हैं हमारे साथ साथ, वो राफ्ट लेके आ रहे हैं। सो अभी हम नीचे जाके उनका वेट करेंगे। मेरे साथ दिल्ली वाले भाई हैं और मेरे साथ ये भाई और ये हमारे दिल्ली वाले वो आ रही है। आगे ये हमारी आ रही है बहुत। साइड हो भी साइड। ये प्रेम भाई का फैन लगता है बंदा। कहाँ पे है भाई अपनी? ये ब्लू वाली लो भाई, अपनी ढूंढ ली हमने। नाउ वी आर गोइंग। नहीं पता चला भाई। ये एक आपको बैग प्रोवाइड कर देते हैं। यहाँ पे आप अपने जो मोबाइल एंड वॉलेट है वो रख सकते हो। एंड इन बिटवीन द रिवर, जहाँ पे पानी का लेवल और मोशन जो स्लो होता है वहाँ पे आपको दे देते हैं ताकि आप अपनी पिक्स जो है वो क्लिक कर पाओ। तो ये है व्यू, यहाँ से हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है 49 किलोमीटर। भाई मैं अभी होके आया हूँ नीचे सर्फिंग करके, मजा आ गया। अब बाकी गए हुए हैं पूरा ग्रुप, अभी दिखाता हूँ आपको। ये इंदर गया हुआ नीचे, इंदर हाथ ऊपर कर। और दिल्ली वालों अल्टीमेट भाई, कैसा लगा? अल्टीमेट भाई अल्टीमेट। ये हमारे यहाँ इंस्ट्रक्टर बहुत ही प्यार से इन्होंने हमें सब कुछ समझाया। भाई आपको कितने साल हो गए, कितना एक्सपीरियंस हो गया? ओहो 5.5 साल हो गए भाई को। क्या बात है, अल्टीमेट। आप पानी खींचना। गुड।
ओहो, ओ वहाँ से आए हम इतनी दूर से, अल्टीमेट था। भाई ओह वाह यार, हाँ, कैसा लगा भाई? पहले बैठ जा अपनी सीट पे। अमेजिंग है। सारे बेच कर दिए। ठंडा भरा ना पानी। हाँ। ठंडा। बढ़िया है? बढ़िया यार, मजा आ गया। मजा फुल ऑन। अमित जी, हवा द जोश। अमित जी फिर जाने लगे हैं पानी में, मान नहीं रहे, पानी से बहुत लगाव है इनको। हाँ। कैसा लग रहा है? अमृतसरिया पागल हो चुका है, अमृतसरिया पागल हो गया, सारा करती है प्रमोशन। अल्टीमेट भाई, अल्टीमेट। मजा आया। मजा आ गया फुल ऑन। करो पहले छितर, ऐसे करो मजे। सो यहाँ पे हमारी जो राफ्टिंग है वो एंड पॉइंट पे आ चुकी है, नियर लक्ष्मण झूला। लक्ष्मण झूला अभी पीछे ही निकला है, और ये है वो पॉइंट यहाँ पे जो राफ्टिंग करते हैं। हर एक कंपनी के अलग अलग राफ्टिंग पॉइंट्स हैं। सो यहाँ पे जो मेन पॉइंट है इनका, वो हम आ चुके हैं एंड पॉइंट पे। अल्टीमेट मज़ा था राफ्टिंग में, एक बार तो ज़रूर ट्राई करना चाहिए, और सर्फिंग भी ज़रूर करनी चाहिए। लाइफ जैकेट पहनी होती है तो डूबने का कोई खतरा नहीं रहता। चलो, कैसा रहा भाई एक्सपीरियंस तेरा? ओ यार, औसम यार, बढ़िया। यार मजा आ गया।